प्यारे दर्शकों, वंडर्स ऑफ होम्योपैथी चैनल पर होम्योपैथिक दवाइयों द्वारा रोग का निवारण संबंधी कार्यक्रम को देखने के लिए धन्यवाद। आज इस कार्यक्रम में हम जो बीमारी ले रहे हैं उसका नाम है हिचकी। ये कभी भी किसी भी समय हिचकी आनी शुरू हो जाती है। इसकी होम्योपैथी में दो बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं। नंबर 1 कैलकेरिया फ्लोर 6X और नंबर 2 मैग्नीशिया फॉस्फेट 6X। दोनों में से जो भी दवाई आपको मिले उसकी 5 गोली आप जीभ पर डाल लें तो कुछ ही देर में आराम आना शुरू हो जाएगा। यदि आराम बहुत धीमे आ रहा हो तो 15 मिनट बाद दूसरी 5 गोली भी डाल सकते हैं।